हाय फ्रेंड्स, मैं आबिद अंसारी। आप देख रहे हो स्टार बॉडीवर्क्स। मेरे पास i20 आई है और इसका स्टार्टिंग प्रॉब्लम है, तो हम चेक करेंगे स्टार्टिंग प्रॉब्लम किस वजह से आ रहा है। ये हमारे पास टोइंग होके आई है गाड़ी, तो इसका स्टार्टर बैठ रहा है पर गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है, तो हम चेक करते हैं इसको। तो आप देख सकते हैं i20 है, तो मैं स्टार्टर मार रहा हूँ, तो हमारा स्टार्टर बैठ रहा है पर गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा है। स्टार्टर तो बैठ रहा है इसका, पर गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो अब यहाँ पे देख सकते हो मीटर में इधर एक चाबी का लाइट आता है। यहाँ पे एक कार का सिंबल रहता है और उसमें एक चाबी का ऐसा सिंबल बनाया रहता है, तो वो लाइट आ रहा नहीं है और उसके वजह से ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा। जब तक वहाँ लाइट नहीं आएगा, इसका की स्मार्टर का लाइट रहता है वो चेक लाइट तो आ रहा है, इसका माल फंक्शन का तो लाइट आ रहा ही है, और उसके ऊपर में एक की का लाइट आता है, तो वो की का लाइट नहीं आ रहा है। तो हम चेक करेंगे वो लाइट क्यों नहीं आ रहा। और इसका दूसरा प्रॉब्लम ये हो रहा है, आप देख सकते हैं ये एसी, जैसा मैं इग्निशन ऑन करता हूँ ये एसी का बटन ऑन हो जाता है। अभी मैंने इसको ऑफ कर दिया हूँ और मैंने जैसा इसका बटन ऑन करूँगा, इग्निशन ऑन करूँगा, तो ये एसी ऑन हो जाता है। ऑन करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ता है और इसका एसी ऑन हो जाता है। एक प्रॉब्लम ये है, और एक प्रॉब्लम इसका और है, ये सेंटर लॉक इसका नहीं चल रहा है। आप देख सकते हैं ये सेंटर लॉक चल रहा नहीं, तो ये सेंटर लॉक भी इसका बंद हो गया है, लॉक अनलॉक नहीं हो रहा है। ये तो काम कर रहा है बराबर, रिमोट में तो लाइट जल रहा है और सेंटर लॉक भी नहीं चल रहा है। तो हम सबसे पहले इसका फ्यूज वगैरह चेक करेंगे। अगर फ्यूज वगैरह भी उड़ा होगा तो भी ये प्रॉब्लम आ सकता है, क्योंकि एक साथ में इसमें 3 प्रॉब्लम आया है। एक तो गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है, दूसरा इसका एसी डायरेक्ट हो जा रहा है, और तीसरा इसका सेंटर लॉक नहीं चल रहा है। तो हम एक एक करके इसका फ्यूज चेक करेंगे और फिर देखेंगे क्या है। और तो ये मल्टीमीटर से पहले हम इसका फ्यूज का कंटिन्यूटी चेक कर लेते हैं, इसमें से कोई फ्यूज उड़ा तो नहीं है, पहले ये देखेंगे। तो आप देख सकते हैं मल्टीमीटर का आवाज़ आता होगा, कंटिन्यूटी तो है इसके अंदर, बाकी फ्यूज में। तो एक एक करके हम सब फ्यूज चेक कर लेंगे। नहीं आ रहा उसमें? नहीं, अभी बराबर लगा नहीं। अच्छा, ठीक से लगाओ। हाँ, चालू है, ये भी चालू है। हाँ, ये भी चालू है। इधर का टोटल फ्यूज चालू है, ऊपर का फ्यूज देख लो। ये फ्यूज चालू नहीं है। कितने नंबर का फ्यूज है वो? 10 नंबर का है। वो नहीं चल रहा है? नहीं चल रहा है ये। अच्छा, एक फ्यूज उड़ा है ना? हाँ, निकालो फ्यूज कौन सा है। उड़ा है फ्यूज? हाँ, कोई तो एक फ्यूज इसमें उड़ गया है, तो ये फ्यूज देखते हैं हम डाल के दूसरा। देख सकते हैं ये कट हो गया है।
तो ये फ्यूज लगा करके एक बार फिर से चेक कर लेंगे, इसका ही प्रॉब्लम हो सकता है सर। ठीक है, ये फ्यूज डाल दो। 10 नंबर का फ्यूज है अपने पास? हाँ है। हाँ डालो। बैठ गया। कंटिन्यूटी चेक करो उसमें एक बार। आ रहा कंटिन्यूटी? हाँ आ रहा। ठीक है, तो ये देख सकते हैं, ये 20 एम्पेयर का है ऑडियो का, और ये ऊपर का जो है रूम, ये फ्यूज गया था 10 एम्पेयर का, ये रूम वाला फ्यूज था। ये फ्यूज अभी हमने डाले। अभी हम इग्निशन ऑन करेंगे और देखेंगे इसका स्मार्ट ट्रैक लाइट आ रहा है कि नहीं, की लाइट। तो इग्निशन ऑन करके चेक करते हैं इसका लाइट आया है कि नहीं। तो आप देख सकते हैं माल फंक्शन के लाइट के ऊपर में कार का लाइट आ रहा है, तो वो लाइट नहीं आ रहा था, वो की स्मार्ट ट्रैक का लाइट रहता है, और उसमें थोड़ा वीडियो का क्लियरिटी नहीं आ रहा है बराबर। तो वो लाइट नहीं आने की वजह से गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा था। आप देख सकते हैं की का लाइट है, वो की स्मार्ट ट्रैक का लाइट रहता है, तो उसकी वजह से प्रॉब्लम हो रहा था। और एक प्रॉब्लम इसका हो रहा था, तो हम एसी बंद कर दिए। अभी इग्निशन ऑन फिर से ऑन करेंगे और देखेंगे ये ऑन हो रहा है क्या। तो आप देख सकते हैं ये भी ऑन होना बंद हो गया है। तो जैसे आप इग्निशन ऑन करते थे तो ये एसी का बटन भी ऑन हो जाता था। तो ये भी एक प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है। अभी देखेंगे सेंटर लॉक का प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है क्या। तो हम दरवाज़ा को लॉक करें। हाँ, तो आप देख सकते हैं इसका सेंटर लॉक भी चलने लगा। देख सकते हैं ये सेंटर लॉक भी चलने लगा इसका। तो एक फ्यूज की वजह से इसमें 3 प्रॉब्लम आ गया था। छोटी सी फ्यूज उड़ा था सिर्फ। और अभी हम स्टार्ट करके देखेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा गाड़ी भी स्टार्ट हो गया है। फिर से गाड़ी को हम ऑफ करेंगे, फिर एक बार स्टार्टर मार के देखेंगे। तो देख सकते हो दोस्तों, ये छोटी सी एक फ्यूज उड़ गई थी इसकी 10 एम्पेयर की, और वो फ्यूज को जैसे गाड़ी टोइंग करके लाना पड़ा इधर वर्कशॉप में। तो हमने फ्यूज वगैरह डाल दिया और जो भी प्रॉब्लम आ रहा था ये सॉल्व कर दिया हमने। एक ही फ्यूज की वजह से 3 प्रॉब्लम आ रहा था, तो हमारा 3 प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। गाड़ी भी स्टार्ट हो रहा है और कुछ भी प्रॉब्लम नहीं लग रहा है फिलहाल। तो फ्रेंड्स, हमारी वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।